आइए देखते हैं हम अपने जो डेस्कटॉप का कैबिनेट होता है उसमें मदरबोर्ड को हम कैसे फिक्स करते हैं और कैसे उसके वायर्स वगैरह हम लगाते हैं। तो आइए देखते हैं प्रॉपर तरीके से किस तरह से हम जो है इसको करते हैं। तो ये देखिएगा, यहाँ पर हमने जो है ये बैक साइड में इसके जो दे रखा है बिल्कुल यूएसबी और बीजीए पोर्ट वगैरह, जहाँ पर जिसकी जगह है उसको बिल्कुल फिक्स कर दिया है। अब हम इसके स्क्रू टाइट कर देंगे। यहाँ पर स्क्रू सावधानी से टाइट करने होते हैं, किसी कंपोनेंट को किसी कहीं पे कोई नुकसान ना हो जाए, तो इसीलिए बड़ी सावधानी पूर्वक हमको ये काम करना होता है। और हम इसके स्क्रू टाइट कर कर इसको फिर इस पे सीपीयू फैन लगाएंगे। ये देखिएगा हम स्क्रू इसके यहाँ पर टाइट कर रहे हैं। जैसे ही हमारी स्क्रू टाइट हो जाएंगे उसके बाद हम जो हमारे डेस्कटॉप के लिए, पावर्स के लिए और हार्ड डिस्क के लिए या एसएमपीएस से जो भी पोर्ट आते हैं, ये देखिएगा ये हमने जो है इसका एग्जॉस्ट फैन इसके जो कनेक्टर हैं हमने ये कनेक्टर यहाँ पर लगा दिए हैं। यहाँ पर ये देखना होता है कौन सा किस पोर्ट में है। अब तो बिल्कुल बड़ा आसान हो गया है, सब कलर भी और सब चीज़ आती है कि कोई भी गलती ना हो, जिससे कनेक्टर कहीं पे गलत जगह पे फिक्स ना हो जाए। तो ये देखिएगा ये हमने यहाँ पर ये फिक्स कर दिए यहाँ पर कनेक्टर। ये देखिएगा वन बाई वन तो फिक्स कर रहे हैं। तो जहाँ पर ये देखिएगा अब तो कनेक्टर में भी येलो है तो येलो का येलो में फिक्स हो जाएगा, ग्रीन का ग्रीन में फिक्स हो जाएगा। और यहाँ पर ये तो ये जो हमारा एसएमपीएस से पावर सप्लाई आ रही है उसको हम यहाँ पर से कनेक्टर फिक्स कर देंगे। और ये हमने जो एसएमपीएस से पावर सप्लाई आती है उसको हमने यहाँ से फिक्स कर दिया है। ये देखिएगा ये साटा केबल है जो हम हार्ड डिस्क में लगाते हैं और यहाँ पर डीवीडी राइटर है, इसमें हम इसको लगाएंगे। तो यहाँ पर ये कुछ प्रॉब्लम कर रहा है।
तो उस कनेक्टर में कुछ प्रॉब्लम थी, हमने ये दूसरा कनेक्टर यहाँ पर लगा दिया है इसका। और यहाँ पर ये हार्ड डिस्क के लिए है। हार्ड डिस्क के यहाँ पर जब हम लगाएंगे तो इसको एक साटा केबल है और ये पावर का कनेक्टर है यहाँ पर इसके लिए है। और ये पावर ऑन करने के लिए यहाँ से जो हमारा मेन स्विच होता है उसकी वायर है। तो हमने ये यहाँ पर सब कुछ फिक्स कर दिया। ये जो ब्लैक आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर रैम लगेगी। और ये हमारा CPU फैन है, जो ये प्रोसेसर है वाइट कलर में, तो ये इसकी हीट को कम करता है और जिससे हम अच्छे से वर्क कर पाते हैं। तो हमने हीट सिंक इसमें पहले से लगा रखी होती है। ये जो प्रोसेसर है वाइट कलर का आपको दिख रहा होगा, इसके ऊपर से अब ये इसको CPU फैन को रखकर अब हम इसके स्क्रू ड्राइवर यहाँ स्क्रू ड्राइवर से स्क्रू इसके टाइट कर देंगे यहाँ पर। और इस तरह से हम जो है अपना मदरबोर्ड, ये कोई भी अपना नई कैबिनेट लाकर उसमें SMPS मदरबोर्ड, फिर उसका CPU फैन, एग्जॉस्ट फैन, DVD राइटर या हार्ड डिस्क वगैरह, ये सब इजीली हम उसमें कनेक्ट कर सकते हैं और अपना नया कंप्यूटर असेंबल कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। क्योंकि अब सब बहुत ही प्रॉपर तरीके से एक ऐसे आने लगे हैं कीबोर्ड वगैरह के, उसमें आपको कुछ ज़्यादा करना नहीं होता, सब आपको वहाँ पर लिखा हुआ होता है और जो कनेक्टर होते हैं वहाँ पर आप उनको फिक्स करते हैं। तो हमने यहाँ पर ये CPU फैन का भी कनेक्टर यहाँ पर मदरबोर्ड में लगा दिया है और यहाँ पर ये हमारा सिस्टम असेंबल हो चुका है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।